आज हम आपके लिए नई वीडियो लाए हैं वॉशिंग मशीन का रूटर सेट करना कैसे किया जाता है, उसके लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। ये रूटर, इसके बाद ये जैन आ गया, इसके नीचे लगेगा। इसके बाद टिक्की आ जाएगी, ये काबलों के नीचे लगेगी। काबले आ गए, 4 काबले लगेंगे, 1 2 3 4 नट लगेंगे, 4 वाशने, एक पाक बाउंड लगेगी। इसके साथ हम इसको चिपकाएंगे जैन वगैरह को, फिर आपको आगे बता दें। स्मार्ट बोर्ड लगा के हमने इस जैन को लगा दिया है, जैन को हमने सेट कर दिया स्मार्ट बोर्ड के साथ। आगे हम इसको काबले लगाएंगे। अब हमने इसके काबले लगा दिए, कुछ भी दिखा देते हैं आपको काबले। अब हम वाशिंग मशीन में फिट करेंगे। फिर आगे आपको बताते हैं फिट करते हैं। अब हम फिट करते हैं, आगे हम हम लोग के साथ जड़ दिया है। लगा दे पानी लीकिंग के लिए, हमारी वीडियो देखकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन दबा दें। शुक्रिया।